दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल टिंकल की रसोई में। आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी फ्रूट का कस्टर्ड। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई लिया है। तो हमारा दूध देख सकते हैं गाढ़ा होने लगा है। हमारा दूध गाढ़ा हो गया है। इसको हम एक बर्तन निकाल लेंगे और फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमने फ्रिज से निकाल लिया है। देख सकते हैं गाढ़ा होने हो गया है ये। इसको हम एक कटोरी में निकालेंगे। कस्टर्ड ठंडा होने के बाद ही बढ़िया लगता है। फ्रूट्स में यहाँ पर हम लिए हैं केला, आम, अंगूर,
सेब, अनार और पिस्ता बादाम। आपको जो फ्रूट्स पसंद है आप वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपना सेब डाल देंगे। आम डाल देंगे। और अंगूर लेंगे वो डाल देंगे। और केला डालेंगे। ऊपर से हम अनार का दाना डालेंगे। और ऊपर से पिस्ता बादाम डालेंगे। बादाम डालने से टेस्ट बढ़ जाता है कस्टर्ड का। तो हमारा बहुत टेस्टी कस्टर्ड बनकर तैयार है। तो कैसी लगी हमारी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ले बाय।